मेरे स्कूल में जो सारे दोस्त थे वो मुझे बोल रहे थे कि तेरा इस पे ऐड आता है, तेरा इस पे ऐड आता है। तो मैंने बोला कि हाँ ऐड तो आता है, पर वो दूसरे ऐप पे आएगा, उसका नाम है अमेज़न प्राइम। मुझे माधवन सर के साथ बहुत अच्छा लगा, और जब ऐसा पता चला कि मैं सिलेक्ट हो गया हूँ, मैं बहुत एक्साइटेड था। उसके बाद मैंने क्लास में सबको बताया, तो मैम ने भी मेरे लिए क्लैप्स किया और मुझे कॉन्ग्रेचुलेशंस बोला, और आर माधवन सर ने मुझे गिफ्ट भी दिया था। The response is fabulous. It's slightly overwhelming. I think everybody's enjoyed the trailer. Everyone's excited to see what Breathe is all about and actually what Amazon Prime India is actually all about this year. So yeah. sab keh rahe ki you know, movie ki tarah lag raha hai, kuch special lag raha hai, and I think they're right. It is something special. It's something new. The content is new. The attention to detail for a series is also new, and I think Amazon Prime and Abundantia and the whole team has managed to pull that off, and I think it's showing. So I'm very happy and proud of the team also. Yeah. It's actually not a new journey for me. I did a show called The Trip not so long ago, but then again, I don't believe in the platform. I don't believe in the medium. I think the content should matter, and I think that's what Breathe is trying to show here, that the content should matter on every platform. The whole thing has been shot. You'll be getting 3 episodes on the 26th of January, and then 1 episode after that every week. Thank you. The best part is when I've been asking all my friends and everyone, they know about it. There's an awareness about the show. When I was shooting for this Amazon production, I wasn't expecting it to go beyond, you know, to a limit where I thought it'd be one of the shows where it'd be the big show which is coming up for sure. And people have been looking forward to it. But at the same time, it had gone to every place. Like on the way when I was coming to this place, I think every hoarding and every billboard has Breathe, and people, when in fact somewhere they had this in mind, maybe they thought it's a film which is coming out on 26th, but it comes across as a film. I'm sure it's giving the right message, where it's something which somebody should look forward to watch it on a big screen, or maybe the best part is you can watch it at home, so it's available everywhere. So yeah. That's one thing which I've been looking forward to it. I think the first show which came across was Inside Edge. It was the most watched show on Amazon Prime. And this, people have more expectations from this show, and I'm sure it will meet their expectations and go beyond that. मैंने ट्रेलर देखा ब्रीथ का और मुझे बहुत पसंद आया. माधवन सर, अमित साध, दोनों बहुत बहुत कमाल एक्टर्स हैं, एंड बहुत थ्रिलिंग ट्रेलर है. एंड मतलब ये अगर स्क्रीनिंग नहीं भी होती तो मैं आई वुड हैव डेफिनेटली कॉट इट ऑन अमेज़न. तो बहुत एक्साइटेड हूँ अभी देखने के लिए. अमित इज़ अ वेरी वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइंड, एंड वेरी एक्साइटेड टू सी हिम इन दिस थ्रिलिंग कॉप अवतार. सो या, लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस फिल्म. अरे नहीं, अभी तो बहुत बहुत दूर है, बट आई थिंक मैं खुद को ब्लेस्ड फील करता हूँ कि मुझे बहुत अच्छे फिल्म मेकर्स के साथ काम करने का मौका मिल रहा है, और उस प्रोसेस का हिस्सा होना ही मेरे लिए एक अवार्ड की तरह है. तो फिंगर्स क्रॉस, बस ऐसे ही अवार्ड फिल्म के हिस्से बनने के अवार्ड्स मिलते जाएँ, बस वो बहुत अच्छा. राजी ख़त्म हो चुकी है, 11th मई को रिलीज़ होगी. देन दत्त बायोपिक 29 जून को रिलीज़ होगी. अब फेब में आई एम गोना स्टार्ट विद मनमर्जी, और उसके बाद उरी की शूट. करण जौहर के साथ काम करने का पहली बार मौका मिला, शॉर्ट फिल्म ही सही, बट उनके साथ काम करने का मौका मिला, और इट वॉज़ लाइक अ ड्रीम कम ट्रू फॉर मी. बहुत मज़ा आया उस फिल्म पे काम करने के लिए. द फिल्म इज़ टेंटेटिवली कॉल्ड लव एंड लास्ट, एंड बहुत ही क्वर्की फनी फिल्म है जो करण सर की फिल्म है, एंड मज़ा आया बहुत काम करने में. आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू कैसे. अच्छा लगता है क्योंकि आप एज एन एक्टर जब शुरू करते हो तो आप एक अननोन
आइडेंटिटी है आपकी, आप दरवाजे खटखटाते हो, कहते हो कि यार हमें ऑडिशन ले लो, काम दे दो, और जब आप ऐसा भगवान मौका देता है कि आपके पास डायरेक्टर्स हैं जो काम दे रहे हैं, आप पे फेथ रख रहे हैं और आपको काम मिल रहा है, तो वो अच्छा ही फेस लगता है और माँ बाप खुश रहते हैं, उनकी आँखों में एक अलग खुशी होती है, तो वो अच्छा लगता है। नहीं, ऑफकोर्स ये सैड है कि एक मतलब हम क्रिएटिव लोग हैं और हमारा काम ही यही है कि हम एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, हम और कोई काम ही नहीं करते हैं और यही हमारा काम है, तो जब उसमें बाधाएं आती हैं तो ऑफकोर्स अच्छा नहीं लगता है, बुरा लगता है, और ये नहीं होना चाहिए। एंड स्पेशली अगर ऐसा कुछ है जिसमें ऐसे कुछ विवाद की बात है ही नहीं, यू नो, और ऐसा भी नहीं है कि किसी ने वो काम देखकर उस विवाद के बारे में बात की है, बिना काम देखे ही वो पता नहीं क्यों वो हुआ सही, तो वो गलत है एंड उसमें कोई दोराय नहीं है। बट आई विश देम ऑल द बेस्ट एंड बहुत अच्छी बात है कि वो फाइनली रिलीज़ हो रही है, और आज जितने मैं रिव्यूज़ पढ़ रहा हूँ सब बहुत कमाल के रिव्यूज़ हैं, सो आई रियली विश देम द बेस्ट एंड आई कांट वेट टू वॉच दैट फिल्म। थैंक यू सो मच। फैमिली इज़ हियर, माय भैया इज़ हियर, राजेश भैया फ्रॉम दिल्ली, ही इज़ कम, ही स्टेड द होल डे, फ्रेंड्स आर हियर, आप लोग हैं, कैमरा हैं, सारे जर्नलिस्ट हैं, इंडस्ट्री है, मीडिया है, मैं बस सबको हाथ जोड़कर थैंक यू बोल रहा हूँ। एंड मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस ब्रीथ को लेकर, हम लोग ने सब ने मिल के बहुत मेहनत की है, अमेजोन ने, अबंडेंशिया ने, मैडिसर, द होल कास्ट, एवरीवन, सो वी आर जस्ट वेरी एक्साइटेड टू शेयर दिस विद यू, एंड टुडे इज़ द फर्स्ट टाइम वी विल बी शेयरिंग यू नो द फर्स्ट फोर एपिसोड्स ऑफ दिस सीरीज, सो अगेन लॉट ऑफ मिक्सड इमोशंस, एंशियसनेस, एक्साइटमेंट, एंड And as we know, 26th को पूरी दुनिया देखेगी, so let's see. कैरेक्टर है उसकी काफी तारीफ हो रही है। कहाँ तारीफ हो रही है? बहुत तारीफ हो रही है। ऑलरेडी जो ट्रेलर है, जो टीजर है, उसके लिए आपका नाम क्या है? कमल। कमल जी, पहले तो थैंक यू, एंड एक्चुअली ट्रेलर को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, सिर्फ इंडिया में नहीं बट यू नो यूट्यूब के माध्यम से लोग दुनिया हर जगह देख रहे हैं, एंड यू नो कहते हैं कि इफ द ट्रेलर वर्क्स हाफ द बैटल इज वन, सो बट मैं फिर भी एक्चुअली वेट करूँगा 26 का, कि जो लोग जब देखें उनका जो रियल रिएक्शन होगा देखने के बाद, तब यू नो ज़्यादा मज़ा आएगा, बट सो फार सो गुड। नहीं यार, ये कोई दीवार, ये कोई दीवार नहीं है कि ये यहाँ से जंप यहाँ कर रहे हो, वहाँ से वहाँ जंप कर रहे हो, कोई जंप कोई नहीं कर रहा। मैं यही कहूँगा कि इंडिया में ये बहुत एक्साइटिंग टाइम है, पिक्चरें बन रही हैं, पूरी दुनिया की अटेंशन यहाँ है, उसका कारण बहुत सिंपल है, हमारे देश में जितनी कहानियाँ हैं, जितना कैरेक्टर है हम लोगों में, यू नो मुझे लगता है पूरी दुनिया में कहीं नहीं है, इसकी वजह से पूरी दुनिया के सारे स्टूडियो, सारे अमेजोन सब यहाँ हैं, एंड हम इन सबको वेलकम करते हैं, और अगर हमारी कहानियाँ, हमारी स्किन, हमारी आँख, हमारे बाल, हमारी भाषा, हमारे लोग, हमारा सिद्धांत, हमारा कल्चर पूरी दुनिया देखता है, सो आई थिंक मैं तो मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है, आई एम श्योर आपको भी अच्छा लगेगा ये बात, सो कोई कूद नहीं रहा कहीं से, इट्स जस्ट दैट और मीडियम्स खुल रहे हैं दुनिया में, एंड स्टोरी टेलिंग जो है वो एक थ्रू वेब सीरीज आई थिंक एक नई दुनिया बनाएगी, एक नई ऑडियंस बनाएगी, और मुझे ऐसा लगता है कि हमारी जो कहानियाँ हैं, इंडियन कहानियाँ, वो दुनिया में और इंडिया में भी काफ़ी नए ऑडियंसिस तक जाएगी। मेरा नाम अमित एस है, अमित जी नहीं, अमित साग, अरे सेम उम्र के, जी जी क्या बोल रहे हैं, रिस्पेक्ट जरूर अमित जी से। देखिए हिंदी में गाना है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, 1.25 बिलियन की जनता है, इसमें अच्छा भी होगा, थोड़ा बुरा भी होगा, एंड ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी सोसाइटी की, हमारी कम्यूनिटी की, कि हम सब जितना हो सके बाइंडेड रहें, साथ रहें, और मैं बहुत पॉजिटिव हूँ कि हिंदुस्तान जो है अच्छा है और बेहतर होगा। थैंक यू फॉर टॉकिंग टू मी, गॉड ब्लेस। बहुत इंटरेस्टिंग ट्रेलर है, एंड अमित हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, और इनके लिए ये इट्स अ वेरी बिग थिंग इज डन फॉर ऑन दिस शो अमेजोन, एंड सो आई एम रियली एक्साइटेड, एंड आई एम हियर टू बी प्रेजेंट इन वन ऑफ हिज big days, so I'm really excited, yeah. Like I said, they both are brilliant actors. दोनों ने बहुत अच्छा काम किया, and particularly दोनों मेरे दोस्त हैं,
एंड अमित के साथ अभी हाल ही में मैंने एक फिल्म भी की है, तो उस वजह से हमारी दोस्ती और बढ़ गई. एंड लाइक ही इज़ नाउ पार्ट ऑफ दिस वेरी अमेजिंग शो, डूइंग समथिंग फॉर अमेजोन. सो आई एम हियर टू लाइक सी, हैव अ गुड टाइम, यू नो. आई एम श्योर इट विल बी एक्साइटिंग एंड इंटरेस्टिंग एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू द इवनिंग. Sorry? No, it's okay. It's released now. Yeah, fine. Okay, thank you. Yeah, I'm feeling very nervous now. Abhi tak to bahut excited tha, but I think the amount of talk that's happening in the digital medium, in the social media, number of hits on the trailer, close to about 10 million only on YouTube and other places. So now I'm afraid because I think there's a big expectation, and Amazon has gone crazy. Unhone sab jagah mein hoarding poster laga diya hai. Bangalore, Hyderabad, Bombay mein. Mujhe lagta hai isse badi release meri koi film nahi hui. Lady hai. Haan. यू नो मेरे बेटे की तबीयत ठीक नहीं है और उसके जान को खतरा है. तो द थिंग इज, वाकई में अगर ज़िंदगी में आपको ऐसा मौका मिले कि आपको समाज के विरुद्ध और यू नो सोशल नॉर्म्स और लीगैलिटी के विरुद्ध अगर आपको जाके कुछ करना पड़े जिससे आपका कोई नज़दीकी जिससे आप बहुत प्यार करते हो उसकी जान बच सकती है, तो क्या आप करोगे नहीं करोगे? दैट डिसीजन टू शो दैट कॉन्फ्लिक्ट ऑन स्क्रीन वॉज वेरी टफ फॉर मी. नहीं देखिए भाई साहब, कहानी एक्सटेंड की नहीं जा सकती. वेब सीरीज़ बनता है तो वो भी एक दायरे के अंदर ही बन सकता है, यानी कि 8 एपिसोड. तो अगर मुझसे आप पूछोगे कि क्या मैं फ़िल्म करना चाहूँगा या वेब सीरीज़, जाहिर है कि मैं फ़िल्म करना चाहूँगा, क्योंकि उसमें ग्रैंडियर ज़्यादा है. फिल्म की एक माउंटिंग होती है जो बहुत लार्जर लाइफ होती है, पर उस टाइप के स्क्रिप्ट मिलने चाहिए. बट मुझे लगता है कि डिजिटल मीडियम जो है ये अभी फिल्म से भी बड़ा होने वाला है, कि बहुत सारे लोगों के पास ये फ़ोन्स हैं और ये डिजिटल मीडिया कंटेंट्स आपके घर पे घुस जाता है और वो जब मन चाहे देख सकते हैं और ज़्यादा खर्चा भी नहीं है. तो इस पर नंबर्स ज़्यादा होंगे, तो मुझे लगता है कि इसका इम्पैक्ट भी ज़्यादा होगा. हाँ जी, थैंक यू सो मच.